वीडियोकॉन स्मार्ट वॉच क्वांटा। इसका बफर खराब होने की वजह से ऐसा आवाज करता है। इसका बफर खराब है, अभी हम इसका बफर चेंज करेंगे। ये है बफर, ये जब खराब होता है तब आवाज होता है, तो ये चेंज करेंगे हम अभी। ये है नया बफर, इसमें हमने ग्रीसिंग किया है, इसको भी हम फिट करेंगे। ये यूनिवर्सल बफर है, नीचे से टाइट होता है। हमने इसका बफर चेंज किया है, अभी हम इसको चालू करेंगे। एमटी में भी आवाज आ रहा था, अभी आवाज नहीं आ रहा है। जब ये खराब होता है तब ये आवाज करता है इस तरह का। यहाँ से फट चुका है। अभी स्मूथ चल रहा है मशीन, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। थैंक यू।